रवि के घर अचानक उसके दूर के मामा जी आ धमके। आते ही बोले, बेटा बस 2 दिन के लिए आए हैं। रवि ने सोचा चलो झेल लेंगे, लेकिन 2 दिन बाद मामा जी ने अपना बैग खोला और उसमें कपड़े सेट करने लगे। रवि खुश होकर बोला, मामा जा रहे हो? मामा मुस्कुराए, अरे नहीं बेटा, बस बैग साफ कर रहा था। एक हफ्ता बीत गया। मामा जी ने पूरे घर पर ऐसा कब्जा जमा लिया जैसे मकान उन्हीं के नाम हो। टीवी के रिमोट पर मामा का अधिकार, किचन में रोज स्पेशल फरमाइशें और सबसे बड़ा अत्याचार, पूरा बिस्तर अकेले मामा जी का। बेचारे रवि को नीचे सोना पड़ता। रवि ने माँ से कहा, माँ मामा जी तो 2 दिन के लिए आए थे। माँ हंसकर बोली, बेटा वो जो 2 दिन थे वो इस साल के थे, बाकी तो अगले साल के हैं। रवि परेशान। तभी उसे एक आइडिया आया। उसने मामा से कहा, मामा बिजली का बिल बहुत ज्यादा आ रहा है। मामा हंसकर बोले, कोई बात नहीं बेटा, अगले महीने अपने घर जाकर ऑनलाइन कर दूंगा। रवि बेहोश। अब सब कोई कंजूस मामा जी लिख के कमेंट